अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पर ऐसा बड़ा स्पीकर आया, इसका कोई ख़राबी हो तो उसको सही करने का तरीका है, सबसे पहले तो खोलना है इसको। तो ऊपर का जो है ना लॉक, पहले ये वाला ऊपर का जो लॉक है, पहले ये खुलेगा। ये लॉक बने हुए इसके पीछे भी ऐसे ही लॉक होगा। इसके बाद इसका ये जो ढक्कन है सामने, ये ढक्कन इसको खोलना है। इसको जब खोलेंगे या नट होंगे तो उसके बाद यहाँ जाली लगी होगी, ये जाली है। ये जाली जब खोलेंगे तो यहाँ पर भी नटें मिलेंगे। तो ये नट जब खोल लेंगे उसके बाद जाके फिर ओपन हो जाएगा। उसके बाद इसमें जो ख़राबी हो, कोई भी मसला हो तो उसको रिपेयर कर सकते हैं। इसका चार्जिंग का जैक टूटा हुआ था तो चार्जिंग का जैक हमने रिपेयर कर दिया है, अभी ओके। ठीक है, ये बड़े स्पीकर को खोलने का तरीका है। ओके।